हेलो नमस्कार दोस्तों, नर्सिंग सक्सेस के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत, धमाकेदार स्वागत। आज अपन बात करने वाले हैं कुछ अच्छी टॉपिक के बारे में जो अब रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में रहने वाला है यहाँ पर। ठीक है, बात करने वाले आज अपन नॉर्मल एंड एबनॉर्मल लंग्स के जो साउंड होते हैं दोस्तों, कब कहाँ पर कैसे और कौन कौन सी बीमारी में ये पाए जाते हैं, उन सभी के बारे में तमाम जानकारियाँ आज अपन अर्जित करने वाले हैं। तो बने रहेगा लास्ट तक, देखते रहिएगा हमारे साथ। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिएगा, बेल आइकन को दबाइए, घंटी दबाइए। और सबसे पहले एक इम्पोर्टेंट टॉपिक यहाँ पर अपन आज बात करने वाले हैं, वो रहने वाले हैं दोस्तों नॉर्मल लंग साउंड। सबसे पहले एबनॉर्मल बाद में बताऊंगा, पहले नॉर्मल के बारे में जान लीजिए आप। ठीक है, नॉर्मल साउंड दोस्तों यहाँ पर कौन कौन से रहने वाले, सबसे पहले अपन डील करने वाले, ध्यान से देखिएगा, अच्छे से समझिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है यहाँ पर आज का। सबसे पहला साउंड अपन जानने वाले हैं किसके बारे में, ट्रेकियल साउंड के बारे में, ट्रेकियल लंग साउंड। ठीक है, ट्रेकियल लंग साउंड, ट्रेकियल साउंड होता क्या है और इसकी लोकेशन क्या होती है, ये कहाँ पर सुनने को मिलता है, इसकी अपन बात करने वाले हैं। ठीक है, ट्रेकियल साउंड दोस्तों एक हाई पिच साउंड होता है। क्या होता है? हाई पिच साउंड होता है, जो अपन जब सुनते हैं तो इसकी पिच जो होती है, यानी कि सुनने की जो मात्रा होती है, काफ़ी हाई होती है, इसलिए इसको अपन हाई पिच साउंड बोलते हैं दोस्तों। ये प्रेजेंट होता है कहाँ पर, प्रेजेंट कहाँ पर होता है, प्रेजेंट एट द अपर पार्ट ऑफ ट्रेकिया। कहाँ पर ये प्रेजेंट होता है? अपर पार्ट ऑफ ट्रेकिया पर, अपर पार्ट ऑफ ट्रेकिया। हाई पिच साउंड होता है, प्रेजेंट होता है अपर पार्ट ऑफ ट्रेकिया पे। समझ में आया बात? अगली बात अपन करने वाले दोस्तों, ये नॉर्मल लंग साउंड है। ठीक, नॉर्मल साउंड बता रहा हूँ सबसे पहले। ठीक है, बात कर लीजिए, है ना, समझ लीजिएगा, ध्यान से बात सुन लीजिएगा, मेरी ध्यान से बात सुन लीजिएगा। ठीक है, अपन बात करने वाले ब्रोंकियल साउंड की। अगली बात करने वाले ब्रोंकियल साउंड के बारे में। ब्रोंकियल साउंड क्या होता है? ब्रोंकियल साउंड दोस्तों इट इज़ अ हाई पिच। ये भी एक हाई पिच साउंड होता है। क्या होता है? हाई पिच साउंड होता है। ठीक है, अच्छे से जान लीजिएगा, मेरी बात को समझ लीजिएगा। अगली बात करते हैं अपन, इट इज़ प्रेजेंट एट द लोअर पार्ट ऑफ ट्रेकिया। दोस्तों लोअर पार्ट होता है ट्रेकिया का, लोअर पार्ट होता है, वहाँ पर ये प्रेजेंट होता है, हाई पिच साउंड होता है, ये भी ब्रोंकियल साउंड। जल्दी से रिवाइज कर दीजिएगा मेरे साथ में। थर्ड पॉइंट अपन बात करने वाले किसके बारे में, थर्ड पॉइंट अपन बात करने वाले ब्रोंको वेसिकुलर साउंड के बारे में अपन बात करने वाले। थर्ड पॉइंट पे ब्रोंकियो वेसिकुलर साउंड के बारे में बात करने वाले हैं दोस्तों। ये क्या होता है, कहाँ पर प्रेजेंट होता है, इसकी बात अपन करते हैं। इट इज़ मीडियम पिच साउंड। दोस्तों ये मीडियम पिच का साउंड होता है, ये ज़्यादा मात्रा में सुनाई नहीं देता है, बहुत कम मात्रा, मतलब मीडियम का मतलब समझते हो, कम मात्रा में सुनाई ये देने वाला ब्रोंकियोवेसिकुलर साउंड होता है दोस्तों। आगे इसके बारे में अगर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बताऊं आपको, तो ये प्रेजेंट होता है कहाँ पर, प्रेजेंट होता है प्रेजेंट एट मेन स्टेम, यानी कि जो मेन स्टेम होती है, प्रेजेंट एट मेन स्टेम ऑफ ब्रोंकाई। जो ब्रोंकाई की मेन स्टेम होती है वहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, और इसको अपन सुन सकते हैं, यानी कि अपन लेशन कर सकते हैं इसको। वी कैन लिसन एट फर्स्ट एंड सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस। ठीक है, नियर द वी कैन स्पेस एट फर्स्ट एंड सेकेंड इंटरकोस्टल नियर द स्टर्नम का जो स्टर्नम के पास में इसको सुन सकते हैं अपन। ठीक है, ये सारे जो जितने भी साउंड में बता रहा हूँ आपको इम्पोर्टेंट है, अच्छे से समझ लीजिएगा मेरी बात को। कलर यहाँ पर चेंज कर देता हूँ मैं आपके लिए। ठीक है, रंगीला राजस्थान होना चाहिए यहाँ पर, रंग बिरंगे कलर अलग अलग आने चाहिए आपके लिए। अगली बात करते हैं अपन वेसिकुलर साउंड। वेसिकुलर साउंड क्या होता है, वेसिकुलर साउंड के बारे में बता देता हूँ मैं आपको। यहाँ पर रहने वाला है वेसिकुलर साउंड के बारे में बात करते हैं। इट इज़ लो पिच साउंड। ये क्या होता है? लो पिच साउंड होता है। क्या होता है? लो पिच साउंड होता है दोस्तों। ये नॉर्मल साउंड मैं आपको बताने जा रहा हूँ। नॉर्मल साउंड, सारे नॉर्मल साउंड के बारे में अपन यहाँ पर बात कर रहे हैं। नॉर्मल साउंड होते हैं सारे लंग्स के। ठीक है, आगे अपन बात करेंगे एबनॉर्मल साउंड के बारे में। प्रेजेंट होता है दोस्तों ये ओवर द पेरीफेरल। कहाँ पर प्रेजेंट होता है? प्रेजेंट ओवर द पेरीफेरल एरिया ऑफ लंग्स।
जो लंग्स का पेरीफ्रल एरिया, पेरीफ्रल का मतलब समझता है ना, जो एक तो सेंटर का होता है एरिया और एक पेरीफ्री का एरिया होता है। जहाँ पर पेरीफ्री का जो एरिया होता है वहाँ पर ये प्रेजेंट होता है वेसिकुलर साउंड, वेसिकुलर साउंड प्रेजेंट होता है, ठीक है। अगली बात मैं यहाँ पर करने जा रहा हूँ आपके लिए, अगली बात क्या रहने वाली है, मैं आपको इनके लोकेशन बताता हूँ डायग्राम बना के, ताकि आप अच्छे से क्लियर हो जाएगा आपको कि कहाँ कहाँ पर कौन कौन से साउंड कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। ये मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। जल्दी से लाइक एंड शेयर कर दो फटाफट से, तमाम दोस्तों को क्लास को शेयर कर दो भैया फटाफट से, ठीक है। ये मैंने बना दिया फेफड़ा बना दिया आपका, फेफड़ा लंग्स जिसको बोला जाता है, फेफड़ा बना दिया यहाँ पर मैंने आपके लिए, ठीक है। फेफड़ा बना दिया यहाँ पर। इसको रंग रोगन कर देता हूँ मैं, ताकि आपको अच्छा लगेगा देखने में, क्योंकि रंगीला बढ़िया लगता है आपको, रंगीली चीज़ें बहुत अच्छी लगती है आपको, ठीक है। बहुत अच्छी चीज़ यहाँ पर रहने वाली है। आपका फेफड़ा रंगीन हो चुका है दोस्तों। ऐसा मत समझना कि इसमें ग्रीन स्पुटम भरा हुआ है, ठीक है ठीक है, ये ग्रीन स्पुटम नहीं है, रंग भर दिया मैंने, कलर डाल दिया इसमें। तो दोस्तों ये जो लोकेशन मैंने एरो मार्क से दिखाई गई, यहाँ पर ये होता है ब्रोंकियल साउंड, ठीक है। ये यहाँ पर होता है ब्रोंकियल साउंड, यह मैंने आपको बता दिया। और जो अगला एरो मार्क मैं आपको बताने वाला हूँ, ये यहाँ पर होता है अपना ब्रोंकियो वेसिकुलर साउंड। क्या होता है ब्रोंकियो वेसिकुलर साउंड, यह यहाँ पर एरो लगा कर मैंने आपको बता दिया है। अगला साउंड लोब के अंदर घुस जाओ। लोब के अंदर घुस के अपन बात करने वाले हैं वेसिकुलर साउंड के बारे में। मैंने आपको ऊपर डेफिनेशन बताई थी, ये मैं आपको लोकेशन बता रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। लोब के अंदर घुस गए, वेसिकुलर साउंड अपन ने बात कर ली है, ठीक है। यह यहाँ पर मैंने आपसे नॉर्मल साउंड ऑफ लंग्स के बारे में दोस्तों बात करी है। यह यहाँ पर मैंने आपसे सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है अच्छे से, ठीक है। ये यहाँ पर नॉर्मल लंग साउंड, ट्रेकियल साउंड बात कर लिया अपन ने, ट्रेकियल साउंड के बात कर लिया अपन ने। उसके बाद अपन ने बात करी है ब्रोंकियल साउंड के बारे में। उसके बाद ब्रोंको वेसिकुलर साउंड के बारे में अपन ने बात कर ली है, ठीक। उसके बाद अपन निकल लिए वेसिकुलर साउंड के बारे में बात, और मैंने ये लोकेशन भी आपको बता दी है दोस्तों। अब आता है नंबर किसका, एबनॉर्मल साउंड का। एबनॉर्मल साउंड का बारे में अपन यहाँ पर बात करेंगे। जल्दी से फटाफट से लाइक एंड शेयर कर दीजिए फटाफट से। न पूछ के मेरी मंजिल कहाँ है, न पूछ के मेरी मंजिल कहाँ है, अभी तो मैंने सफ़र का इरादा किया है, ना हारूंगा हौसले चाहे कुछ भी हो जाए, ये मैंने किसी और से नहीं बल्कि खुद से वादा किया है। दोस्तों एबनॉर्मल साउंड के बारे में अपन बात करने वाले हैं। एबनॉर्मल साउंड कौन कौन से होते हैं, ठीक है, बात करते हैं एबनॉर्मल साउंड के बारे में। शायरी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बिल्कुल पुट करें आप, ठीक है। एबनॉर्मल साउंड में सबसे पहला अपन बात करने वाले हैं यहाँ पर, सबसे पहले यहाँ पर अपन बात करने वाले हैं क्रैकल्स के बारे में। किसके बारे में, क्रैकल्स के बारे में। किसके बारे में बात करने वाले हैं, क्रैकल्स। दोस्तों क्रैकल्स एक ऐसा साउंड होता है जो तीन टाइप का होता है। क्रैकल साउंड जो होता है 3 टाइप का होता है, अलग अलग होता है, मैं आगे आपको बताने वाला हूँ इसमें, ठीक है। क्रैकल्स जो होता है वो 3 टाइप का होता है, हाई, मीडियम और लो, अलग अलग टाइप का होता है। ये काफ़ी बीमारियों में देखने को मिलता है, यहाँ पर आपको मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ। ऑल्सो नोन एज क्रीपिटेशन इसको बोलते हैं, क्रीपिटस साउंड जो होता है ना दोस्तों, वही इसी को बोलते हैं क्रीपिटस। आपने नाम सुना होगा, काफ़ी एग्जाम में क्वेश्चन देखे होंगे आपने। और इसी को दोस्तों अपन रेल साउंड के नाम से जानते हैं। रेल नहीं बनानी किसी की, ये रेल साउंड है, ठीक है। रेल नहीं बनानी किसी के अपन को, ये रेल साउंड है, इसको बोलते हैं ऑल्सो नोन एज रेल साउंड, ठीक है। अगली बात करते हैं अपन, इट इज़ मोर क्लियर ड्यूरिंग इंस्पायरेशन। क्या, इट इज़ मोर क्लियर ड्यूरिंग इंस्पायरेशन। दोस्तों इसको सुन सकते हैं अपन कब, जब इंस्पायरेशन किया जाता है, सांस अंदर ली जाती है, उस टाइम पे इसको सुना जाता है। दोस्तों मेरी बात को ध्यान से समझ लीजिएगा। इट इज़ मोर, अगला पॉइंट बात करते हैं, इट इज़ मोर लाइकली टू प्रेजेंट एट द बेस ऑफ लंग्स। कहाँ पर प्रेजेंट होता है दोस्तों, जो लंग्स का बेस होता है, लंग्स का जो बेस होता है, बेस पे प्रेजेंट होता है। कहाँ पर प्रेजेंट होता है दोस्तों, दिख नहीं रहा हूँ, फील करना, मेरी आवाज़ को समझना, मेरी पॉइंट अच्छे से समझना। आई हो कोशिश करूँगा कि अगली वीडियो में, अगली जो क्लासेस लाने वाला हूँ मैं, वहाँ पर आपको मैं दिखने फेस टू फेस आपके साथ आई कांटेक्ट हो जाए मेरा। कोशिश करूँगा मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आऊँगा, ठीक है। अभी भी मैं इशारों से बात कर रहा हूँ लेकिन दिख नहीं रहा हूँ आपसे। तो दोस्तों ये बात करते हैं मैं डिसऑर्डर के बारे में। कौन सा डिसऑर्डर में ये देखने को मिलता है, पल्मोनरी एडिमा में यहाँ पर ये देखने को मिलता है। क्या मिलता है, पल्मोनरी एडिमा में। और एक देखने को मिलता है निमोनिया में यह देखने को आपको मिलेगा दोस्त, ठीक है। और एक होता है ARDS, एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम। ये यहाँ पर इन बीमारियों के अंदर ये क्रीपिटस साउंड ये देखने को मिलता है। मैंने बताया था आपको पहले,
पहले बताया था मैंने आपको कि 3 टाइप का होता है। कौन कौन से टाइप का होता है ये मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, ठीक है। कौन कौन से टाइप का होता है दोस्तों, ये एक तो होता है फाइन क्रैकल और मीडियम क्रैकल, और एक को बोलते हैं अपन लास्ट वाले को कोहार्ट्स क्रैकल्स, ठीक है। पहला टाइप मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ, फाइन क्रैकल। क्या होता है फाइन क्रैकल्स? फाइन क्रैकल्स की बात करते हैं दोस्तों, ये हाई पिच साउंड होता है, बहुत ज़्यादा हाई पिच साउंड होता है, ठीक है। सेकंड बात करते हैं अपन मीडियम क्रैकल्स। क्या होता है मीडियम क्रैकल्स? मीडियम क्रैकल्स के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो ये एक मीडियम पिच का साउंड होता है, जैसा इसका नाम है वैसा इसका काम है, ठीक है। मीडियम क्रैकल्स मीडियम पिच का साउंड होता है। और अगली साउंड लिख लीजिएगा, यहाँ पर साउंड लिख लीजिए, है ना। थर्ड पॉइंट यहाँ पर रहने वाला है कोहार्ट्स साउंड। इसको बोलते हैं लो पिच साउंड, कोहार्ट्स क्रैकल्स, ठीक है। इसको बोलते हैं अपन लो पिच साउंड होता है। ये क्या होता है? लो पिच साउंड होता है, ठीक। लो पिच साउंड होता है दोस्तों। एक एबनॉर्मल लंग साउंड मैंने आपके सामने क्लियर कर दिया है। एक एबनॉर्मल लंग साउंड मैंने आपको इंपॉर्टेंट ये इसको इंपॉर्टेंट लगा लेना, एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कोहार्ट्स साउंड। इसको रेल्स के नाम से भी पूछ लेते हैं, कभी क्रेपिटस के नाम से पूछ लेते हैं, कभी रेल साउंड, कभी क्रैकल्स, अलग अलग। दोस्तों अगला पॉइंट अपन बात करने वाले इंपॉर्टेंट टॉपिक है वीजिंग। मोस्ट इम्पोर्टेंट वीजिंग साउंड सीन इन अस्थमा, COPD के जो पेशेंट होते हैं उनमें वीजिंग पाई जाती है भाई साहब, ठीक है। ये एक प्रकार का म्यूजिकल साउंड होता है, गाने नहीं चलाने यहाँ पर, ठीक है। गाने सुनने नहीं आए, म्यूजिकल साउंड होता है। क्या होता है? इट इज़ म्यूजिकल साउंड। क्या होता है? म्यूजिकल साउंड होता है। इट इज़ म्यूजिकल साउंड यानी कि जैसे गानों की आवाज़ आती है वैसा साउंड होता है भाई साहब। ऐसा है क्या? एक नाम दिया हुआ है बस। इट इज़ मैक्सिमल, इट इज़ हाई पिच साउंड। पहले बात करते हैं हाई पिच साउंड। ये हाई पिच साउंड होता है, वीजिंग हाई पिच साउंड होता है। और ये मैक्सिमल इन इंटेंसिटी ड्यूरिंग एक्सपायरेशन। भाई साहब ये एक्सपायरेशन के दौरान जब सांस छोड़ी जाती है उस टाइम पे इसकी इंटेंसिटी ज़्यादा होती है। इंटेंसिटी इन द सेंस मतलब अपन जो सांस छोड़ते हैं उस टाइम पे इसको ज़्यादा सुनाई में देता है। ये समझ रहे हो मेरी बात को? ज़्यादा सुनाई में कब देगा? ये जब अपन सांस छोड़ते हैं, यानी कि एक्सहेलेशन करते हैं, यानी कि एक्सपायरेशन करते हैं उस टाइम पे, ठीक है। सांस छोड़ते हैं भाई साहब। ये मोस्ट कॉमनली फाउंड इन अस्थमा। लिख लेना भैया, मैं लिख लेना, आप डाल लेना, है ना। मोस्ट कॉमनली फाउंड इन अस्थमा। अगली बात करते हैं अपन रॉन्ची साउंड। रॉन्ची साउंड ये होता है भाई साहब, इट इज़ लो पिच साउंड। ये लो पिच होता है भाई। ये पिच मैं बार बार कर रहा हूँ तो पिच मत करना, तुम ये अच्छे से याद कर लेना। पिच का मतलब होता है इंटेंसिटी, ठीक है। इट इज़ लो पिच साउंड। और अगली बात अपन यहाँ पर करते हैं, इट कैन, चलेगा ये फाउंड, इसमें लिख लीजिएगा, लिख ही लो आप, वरना भूल जाओगे। इट इज़ फाउंड इन अस्थमा, ठीक है। मोस्ट कॉमनली फाउंड इन अस्थमा, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में काफ़ी क्वेश्चन आए हुए। भाई साहब ऐसे पूछ लेता है कौन सा साउंड अस्थमा में मोस्ट कॉमनली पाया जाता है। स्पेशली करके लिख लेना इसको, ठीक। स्पेशली। अगली बात करते हैं अपन यहाँ पर। अगली बात करते हैं रॉन्ची साउंड। क्या बात करते हैं? रॉन्ची साउंड। इट कैन लिस्टिंग, इसको सुन सकते हैं अपन ड्यूरिंग इंस्पायरेशन के दौरान इसको सुन सकते हैं अपन। किसके दौरान? और एक्सपायरेशन के दौरान भी इसको अपन सुन सकते हैं, यानी कि इट कैन लिसन ड्यूरिंग एक्सपायरेशन एज वेल एज एक्सपायरेशन। यानी कि जैसे इंस्पायरेशन के दौरान सुन सकते हैं वैसे एक्सपायरेशन के दौरान भी इसको सुन सकते हैं। दोस्तों ये कहाँ पर फाइंड होता है, कहाँ पर पाया जाता है? तो ये क्रोनिक ब्रोंकाइटिस की कंडीशन में पाया जाता है। कहाँ पर पाया जाता है? क्रोनिक ब्रोंकाइटिस की कंडीशन में। कहाँ पर पाया जाता है? ये क्रोनिक ब्रोंकाइटिस की कंडीशन में ये पाया जाता है। रॉन्ची साउंड, इसके बारे में बात कर ली अपन ने यहाँ पर। अगली बात करेंगे अपन यहाँ पर स्ट्राइडर के बारे में बात कर लेंगे। भाई साहब स्पाइडर में नहीं है, स्ट्राइडर है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझ लेगा मेरी बात को। लगभग टॉपिक कंप्लीट होने वाला है। लास्ट 2 साउंड पढ़ के अपन ख़त्म करेंगे इसको। हाई पिच साउंड होता है ये दोस्तों। क्या होता है? हाई पिच साउंड होता है ये। क्या होता है? प्रेजेंट इन
अपर एयरवे डिसऑर्डर एंड फॉरेन बॉडी ऑब्स्ट्रक्शन में ये पाया जाता है। कहाँ पर पाया जाता है? जो अपर एयरवे के जो बीमारियां होती है दोस्तों, और जो फॉरेन बॉडी, कोई भी फॉरेन बॉडी अपने एयरवे में, ट्रेके में फंस जाए, यानी कि उस चीज़ की वजह से वहाँ पर अगर ऑब्स्ट्रक्शन होता है तो उस कंडीशन में स्ट्राइडर यहाँ पर ड्र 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 ऐसा पाया जाता है। ठीक है, इसकी एक वीडियो मैं आपके लिए अच्छी बना दूंगा ताकि उसमें साउंड आपको क्लियरली यहाँ पर आपको सुनने को मिल जाएंगे। ठीक है, अगली बात करते हैं अपन प्लूरल फ्रिक्शन रब। किसकी बात करेंगे? प्लूरल फ्रिक्शन रब। ये आज का लास्ट बात करते हैं प्लूरल फ्रिक्शन रब। ठीक है दोस्तों, एक लो पिच साउंड होता है और लो पिच साउंड होता है जो जनरली लिसन किया जाता है, जनरली सुना जाता है ड्यूरिंग फ्रिक्शन ऑफ प्लूरल लेयर। ठीक है, जब प्लूरल लेयर के बीच में जब फ्रिक्शन होता है दोस्तों, तो उस टाइम पे यह सुनने को मिलता है। और अगर आप प्लूरल कैविटी के बारे में जानना चाहते हैं, आपको पता नहीं क्या होती है प्लूरा, क्या होती है, कितनी लेयर होती है, कितनी नहीं होती है, अगर इस सब चीज़ों के बारे में आप जानना चाहते हैं तो चैनल को ओपन करें और वहाँ पर रेस्पिरेटरी सिस्टम का एक अलग से काफ़ी सारी 4-5 मैंने वीडियो डाला हुआ है, वहाँ पर आप देख सकते हैं और अच्छे से जानकारी ले सकते हैं। ठीक है, ये प्रेजेंट होता है प्लूरेसी में। कहाँ पर प्रेजेंट होता है? प्लूरेसी में प्रेजेंट होता है। प्लूरेसी में प्रेजेंट होता है। कहाँ पर प्रेजेंट होता है? प्लूरेसी में प्रेजेंट होता है। आई होप आपको कंटेंट अच्छा लगा होगा। प्लूरेसी का मतलब होता है प्लूराइटिस, यानी कि इन्फ्लामेशन ऑफ द प्लूरा, द थिन मेम्ब्रेन होती है दैट लाइन द लंग्स एंड चेस्ट वॉल। दोस्तों, जो चेस्ट की वाल होती है, यानी कि दीवारें होती है, उसकी थिन मेम्ब्रेन्स होती है जो दीवारें बनाती है। यहाँ पर यह है, यहाँ पर आज मैंने आपको बताया है। क्या बताया, क्या क्या बताया है, जल्दी से मेरे साथ रिवाइज कर लीजिएगा फटाफट से। अपन ने नॉर्मल और एबनॉर्मल लंग्स साउंड अपन यहाँ पर पढ़ लिए। एबनॉर्मल के अंदर क्रैकल्स, वीजिंग, रॉन्ची साउंड, स्ट्रोइडर, प्लूरल, यहाँ तक मैंने आपको बता दिया। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। कंटेंट अच्छा लगे तो अप्रिशिएट कीजिएगा और लाइक एंड शेयर कीजिएगा, अपने दोस्तों तक बिल्कुल पहुँचाइएगा। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय श्री महाकाल।